नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे, अगर आपका बजट 40 से 50,000 रुपीज़ के अंदर है तो आपको क्या एपीयू के साथ बिल्ड करना चाहिए, एएमडी के जो लेटेस्ट एपीयू आए हैं उसके साथ, या फिर 10 से 12 हज़ार वाले ग्राफिक कार्ड के साथ बिल्ड करना चाहिए। आज के वीडियो में बस इसी चीज़ के बारे में बात करेंगे और आपको बेंचमार्क भी दिखाएंगे। क्या आपको 10-12 हज़ार वाला ग्राफिक कार्ड के साथ पीसी बिल्ड करना चाहिए या फिर एपीयू के साथ बिल्ड करना चाहिए। और यहाँ पे मैं कोई आपको फिजिकल बिल्ड तो करके नहीं दिखाऊंगा, ये बस एक गाइड वीडियो है। अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। सबसे पहले बात करते हैं 10 से 12 हज़ार में आपको कितना ग्राफिक कार्ड मिलता है। AMD का आपको मिलता है RX 570, 580, या फिर NVIDIA में जाएंगे तो आपको मिलेगा 1630, और इंटेल में भी आपको ग्राफिक मिलता है ARC 380 वाला। और चारों ग्राफिक कार्ड का प्राइस ऑलमोस्ट 10 से 12 हज़ार में आपको देखने को मिल जाता है। ऑनलाइन ऑफलाइन शायद आपको सस्ते में और मिले। लेकिन एक बात है कि इन ग्राफिक कार्ड को छोड़ के क्या आपको EPU के साथ बिल्ड करना चाहिए, या फिर आपको AMD का 5600G को छोड़ के अभी जो 8600G आया है उसके साथ पीसी बिल्ड करना चाहिए। क्योंकि दोनों पिछले जनरेशन से इस जनरेशन में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस आया है ग्राफिक में। बात करते हैं इसकी प्राइसिंग की, तो लगभग आपको 22,660 रुपीज़ के आसपास देखने को मिल जाता है अमेजोन पे। और ये 6 कोर 12 थ्रेड के साथ आता है। इसमें आपको 22 MB का कैच मिलता है और ये 4.3 से लेके अप टू 5 गीगाहर्ट्ज तक देखने को मिल जाता है। और ये AM5 सॉकेट के साथ आता है और ये PCI जनरेशन 4 को सपोर्ट करता है। और TDP की बात करें तो 65 वाट का TDP आपको देखने को मिल जाता है। और अभी बात करते हैं मदरबोर्ड की, तो मदरबोर्ड आप 20650 को ले सकते हैं जो कि AM5 सॉकेट के साथ आता है। और अगर गीगाबाइट का लेते हैं तो लगभग आप 11,930 रुपये के आसपास देखने को मिल जाता है। और ये आपको Gen 4 SSD का भी सपोर्ट लेता है और PCI Gen 4 को भी सपोर्ट करता है। और ठीक ठाक बेसिक सा मदरबोर्ड है। आप चाहे तो ये वाला मदरबोर्ड ले सकते हैं, लेकिन मैंने जितने भी कंपोनेंट यहाँ पे बताऊंगा सभी को एक लिस्ट बना के आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों जगह चेक कीजिए। आपको जहाँ पे भी सस्ता पड़े आप वहाँ से पीसी बिल्ड कर सकते हैं। और अभी बात करते हैं रैम की, तो रैम यहाँ पे आप 16 GB ले सकते हैं। XPG का लेंगे तो लगभग आपको 5849 रुपीज़ के आसपास देखने को मिल जाता है, जो कि 6000 मेगाहर्ट्ज पे आता है। और 6000 मेगाहर्ट्ज वाला इसीलिए मैंने बता रहा हूँ क्योंकि अगर जितना ज़्यादा मेगाहर्ट्ज आप लेंगे उतना ही अच्छा आपको EPU में परफॉर्मेंस मिलेगा। इसलिए आपको ज़्यादा मेगाहर्ट्ज वाला ही रैम लेना चाहिए। ये इसमें थोड़ा सा आपको 8GB देखने को मिलता है, लेकिन अगर आप चाहे अगर नॉर्मल प्लेन लेना चाहते हैं बिना 8GB के तो आपको प्राइसिंग थोड़ा सा कम में देखने को मिल जाएगा। आप वो भी रैम ले सकते हैं, लेकिन आपको सिर्फ ये देखना है कि आपको 6000 मेगाहर्ट्ज से भी ऊपर अगर हो तो बहुत ही बढ़िया होगा EPU के लिए। अभी बात करते हैं स्टोरेज की, तो स्टोरेज आप 500 GB का स्टोरेज मिनिमम ले सकते हैं, जो कि आपको Gen 4 SSD लेना चाहिए। कि Gen 3 इसमें मदरबोर्ड पे सपोर्ट तो करता नहीं, लेकिन आप Gen 4 अगर लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा रीड राइट स्पीड देखने को मिलेगा और लोडिंग टाइम भी बहुत अच्छा आपको देखने को मिलेगा। और ऑब्वियसली इन सबको पावर देने के लिए आपको एक तो पावर सप्लाई लेना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप पावर सप्लाई 550 वाट का ले सकते हैं। लेकिन आप अगर फ्यूचर में अपग्रेड वगैरह करना चाहते हैं, मतलब कोई अगर बड़ा ग्राफिक कार्ड लगाना चाहते हैं वो भी अगर करना चाहते हैं, तो फिर आपको थोड़ा सा ज़्यादा वाट का पावर सप्लाई लेना चाहिए। 650 वाट का ले सकते हैं। अगर 550 वाट का लेते हैं लगभग आपको 4000 रुपये के आसपास देखने को मिल जाता है। कूलर मास्टर का ले सकते हैं आप। और इन सबको रखने के लिए ऑब्वियसली आपको तो एक कैबिनेट लेना पड़ेगा। तो आप एंटी स्पोर्ट्स का या फिर कोई दूसरे कंपनी का कैबिनेट ले सकते हैं। वो आपको 3000 से लेके 4000 में बहुत सारा अभी कैबिनेट मिल रहा है, उसमें से आप कोई भी कैबिनेट ले सकते हैं। तो ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। और अभी बात करते हैं कि आपको EPU के साथ बिल्ड करना चाहिए या फिर आपको ग्राफिक कार्ड के साथ बिल्ड करना चाहिए। जैसा कि मैंने बोला कि पहले इस वीडियो की शुरुआत में मैंने बोला कि आप AMD का RX सीरीज़ का अगर लेते हैं 570 या फिर 580 नया लेना तो मेरे हिसाब से सेंस नहीं बनता। आप अगर सेकेंड हैंड मार्केट से उठाते हैं तो फिर ठीक है, लेकिन वही चीज़ आ जाती है अगर आप लेटेस्ट EPU के साथ बिल्ड करेंगे तो आपको FSR को ऑन करके आपको फ्रेम रेट ज़्यादा मिलेगा। और फ्यूचर में आप अगर बड़ा वाला ग्राफिक कार्ड लगाना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप 4060 लगाना चाहते हैं या फिर 4060 Ti, तो फिर वो आराम से आप लगा सकते हैं। जो कि अभी अगर एक ग्राफिक कार्ड के पीछे आप खर्च करेंगे 10 से 12 हज़ार रुपये खर्च करेंगे, और अगर अभी आपके पास पैसा नहीं, लेकिन बाद में अगर आपके पास पैसा हो कि आप और 10,000 रुपये ऐड कर सकते हैं, यानी कि अगर 20 से 22 हज़ार तक कर देंगे तो लगभग आपको बहुत अच्छा ग्राफिक कार्ड मिल जाएगा। 4060 आप ले सकते हैं या फिर 4050 भी ले सकते हैं अगर उससे बजट कम है। तो अगर आप इन दोनों कार्ड में से ले लेते हैं तो फिर आपको जो है रे ट्रेसिंग भी मिलता है, NVIDIA का ब्रॉडकास्ट भी मिलता है और DLSS 3 का भी सपोर्ट मिलता है। तो ये सब फीचर्स आप फ्यूचर में अपग्रेड कर सकते हैं।
लेकिन फिलहाल अभी आपके पास बजट नहीं है तो आप एपी के साथ बिल्ड कीजिए, उसमें थोड़ा सा गेमिंग कीजिए और पुराना ग्राफिक कार्ड को आप भूल जाइए, क्योंकि अभी अगर आप 10 से 12 हज़ार रुपये लगाएंगे एक ग्राफिक कार्ड के पीछे तो फिर उसका कोई सेंस नहीं बनता। 1-2 साल पे आप बोर हो जाएंगे और जितना भी AAA टाइटल नया आएगा उसमें आप गेमिंग भी उतना मज़ा नहीं ले पाएंगे। तो आई होप गाइस आपको ये वीडियो देख के पसंद आया। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।